ये GT शक्ति का कार वॉशर है। इसके साथ क्या आता है देखिए। इसके साथ में ये गन है, इसमें एडजस्ट है, देखिए इसका पूरा एडजस्ट। और इसका डेमो भी हमने दिया हुआ है, चैनल पे है हमारे डेमो। ये इस तरह से ये कार वॉशर है। ये ऑन ऑफ स्विच, और इसमें कुछ नहीं आता है। एक मैनुअल, प्रोडक्ट मैनुअल है ये। और ये प्रेशर गेज है इसका, ठीक है। और ये इनलेट कनेक्शन है इधर से। इसको ना ऐसे लगाना है, पहले इसको खोलना होगा ऐसा, इस तरह से, और इसमें फंसाना है आपको ये, और ये पैक करना है इसे इधर से, और ये सीधा ऐसे लगाना है। इसको थोड़ा रेड वाले को पीछे ढकलना है, थोड़ा ऐसे हो जाएगा ये, देखिए ऐसे। और यहाँ से आप आउटपुट ले सकते हो उसका। तो इस तरह से ये प्रेशर वॉशर, इस पे लिखा हुआ है ये कितने HP का मोटर है। ये 2 HP का मोटर है। मोटर स्पीड इसका RPM है जो है 2800 इसका RPM है। करंट सिंगल फ्यूज पे चलता है। मैक्सिमम प्रेशर इसका 80 बार का है, और मैक्सिमम फ्लो 10 लीटर पर मिनट का है। और पावर सप्लाई इसका 220 वोल्ट, ठीक है। 100% प्योर कॉपर का ये मोटर। और ये स्प्रे गन इसका, ठीक है। ये हमारा पैकिंग, ये देखिए यहाँ से ऐसा पैकिंग होके जाता है हमारा। ये जा रहा है अभी सहारनपुर राजकोट में जा रहा है ये। और ये भी देखिए, ये भी वहाँ का ही है। और ये दूसरी जगह जा रहा है। तो इस तरह से ये पैकिंग होके जाता है इधर से। आप ऑर्डर करने के बाद ये बाकी की सब मशीनरी है इसका। ये नया मॉडल है इलेक्ट्रिक स्प्रेयर। इसमें 2 HP का मोटर है। और ये हमारा वायलर, ये इलेक्ट्रिक